And this is our double dash is 24 by 10. So this 16 by 10 and 24 by 10, they are in series. So result comes out to be 4 ohm. So this 4 ohm, this R5 3 ohm and this 6, they are in, resultant is in parallel. So R5 and R triple dash and R6, they are in parallel. And what is R triple dash? R triple dash is equal to R dash plus R double dash, which is equal to 16 by 10 plus 24 by 10, comes out to be 40 by 10, comes out to be 4 ohm. So now, iske baad jo mera equivalent circuit banega, wo ye banega, R4 ohm, this is 4 ohm, jo aapka R triple dash tha, and R6, they all are in parallel, and now you can find the parallel of result of these three resistances. Fine. So its answer will be 4/3. आप दो को भी simultaneously solve कर सकते हो, like R5 and R6. R5 was basically 3, R6 was 6, 3 and 6 are in parallel, तो resultant कितना आ गया? 2. This 2 is again in parallel with 4. तो 2 और 4 का resultant आ जाएगा, वो 2 into 4 by 2 plus 4, which is 8 by 6, which the final answer comes out to be equal to 4/3 ohm. नहीं तो आप तीन resistances parallel में हैं, आप R net भी निकाल सकते हैं बच्चे. 1 upon R net will be equal to 1 upon 4 plus 1 upon R5, that is 3 ohm, plus 1 upon R6, that is 6 ohm. So 1/4 plus 1/3 plus 1/6 will give you the resultant of 4/3. Finally, R net will give you the, will come out to be 4/3 ohm is a final answer. Now we come to the ninth part. In the ninth question, we have to find VA minus VB also. If you look at this question, if you will see, the to find the net resistance is very easy thing here. See, bachche, C and D ke beech mein battery lagi hui hai. And we have to find here the net resistance, although I have given the question, find the net resistance between A and B in each case. But in this case, since the battery has already been put in C and D, so obviously you have to find the net resistance between C and D, not between A and D. So from C, if you see the current goes, it goes along C to B to D and C to A to D. And both are identical branches, C to B to D, 5 plus 5 plus 5, because current has no other way to go. So these three resistances are in series. Similarly, C to A to D, 5 plus 5 plus 5, this is also three resistances in series. So 15 ohm, 15 ohm, they are in parallel. So result will be 15/2 ohm. To find the net resistance in this case is not a difficult job at all. But to find VA minus VB will require a little bit of common sense over here. You have to divide the voltage, because actually we have not done any questions to find the potential difference. Potential difference wale questions I will cover in the next video. Like I left for the third part also, I wanted you to find out that if you will find the net potential difference across each resistor in the question 3, you will be able to apply Ohm's law in any case. Because by solving up to the end, her resistance ke across B nikalne mein jo aapko techniques aa jayengi, then we will not commit any mistakes. So I think I don't have to draw this circuit again. Still, agar aapko lag raha hai, toh I can draw. This is CB branch, and you should also label in between one also. This is C, this is B, let it be E. Wherever you have resistor, the potential changes, you should label that point wherever the potential changes. So this should be F, this is D, and in between D and D, B and D also, you have a resistor, and between C and D, there is a battery. This is a question actually. Fine. So now you have to find the net resistance between C and D. As I told you, the battery will give out some current. I'm reaching here. The path is C to E to B to D. So these are the three resistances practically in series. C to E to B to D, and another branch C to A to F to D. Fine. So now
सी डी इज दिस ब्रांच ऑल्सो, सी डी इज दिस ब्रांच, फाइव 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 थ्री रेजिस्टेंस इज इन सीरीज, फाइव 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 थ्री रेजिस्टेंस इज इन सीरीज, 15 ओम की दो ब्रांचेज हैं जो आपस में क्या हो गई हैं पैरेलल में, टू आइडेंटिकल रेजिस्टर्स ऑफ 15 ओम ईच, द रिजल्ट विल बी बेसिकली इक्वल टू 15 बाय 2। यहाँ तक कोई दिक्कत ही नहीं है क्वेश्चन, आगे भी दिक्कत नहीं है, बट थोड़ा सा हमें सोचना पड़ेगा। वी हैव टू फाइंड वी ए माइनस वी बी। तो बच्चे देखो, वी ए माइनस वी बी को हम बहुत सारे तरीके से निकाल सकते हैं। अगर हम सिंपलेस्ट तरीके से निकालें, सपोज आई अप्लाई अ बैटरी ओवर हियर, मैंने अगर यहाँ पे बच्चे वी वोल्ट की बैटरी लगाई, तो इट मीन्स इस ब्रांच सी डी के अक्रॉस भी पोटेंशियल डिफरेंस वी वोल्ट है, नीचे वाली मतलब सी ई डी डी के अक्रॉस भी 15 वी वोल्ट है, एंड सी ए एफ डी के अक्रॉस भी वी वोल्ट है। नाउ दिस वी वोल्ट हैज टू डिवाइड बिकॉज दीज थ्री रेजिस्टेंसेज आर इन सीरीज, आर वन आर टू आर थ्री दे आर इन सीरीज, आर फोर आर फाइव आर सिक्स दे आर ऑल्सो इन सीरीज, बट दिस ब्रांच ऑफ आर फोर आर फाइव आई सिक्स इज इन पैरेलल विद द ब्रांच कंटेनिंग आर वन आर टू एंड आर थ्री। तो यानी जितना पोटेंशियल डिफरेंस यहाँ पे, अगर ये वी वोल्ट की बैटरी है तो ये वी वोल्ट पे आ गया और ये जीरो पे आ गया, तो इस पूरी ब्रांच के अक्रॉस वी वोल्ट ने डिवाइड होना। अगर इन रेजिस्टेंसेज की वैल्यू अलग होती देन दिस क्वेश्चन वुड हैव बीन डिफिकल्ट, सिंस इन तीनों की वैल्यू सेम है, इट मीन्स वी ने बिकॉज सीरीज में पोटेंशियल डिफरेंस क्या हो जाता है डिवाइड, तो ये वी तीन इक्वल रेजिस्टर्स में डिवाइड होगा बेटा, तो क्या आएगा आंसर, वी बाय थ्री वी बाय थ्री वी बाय थ्री, यानी सी ई के क्रॉस भी वी बाय थ्री है, ई बी के क्रॉस भी वी बाय थ्री है और बी डी के क्रॉस भी वी बाय थ्री है। फाइन, हैज द बैटरी बीन गिवन ओवर हियर, आई थिंक बैटरी गिवन होगी तभी हम इस क्वेश्चन को कर पाएंगे, आई सपोज 2 वोल्ट बैटरी मस्ट बी देयर इन दिस क्वेश्चन। So if 2 volt battery is connected, let us suppose, so this 2 volt has to divide into 3 parts, 2 by 3, 2 by 3, 2 by 3, fine. अब जब वो नीचे वाली ब्रांच में डिवाइड होगा तो बच्चे R4 के क्रॉस भी 2 by 3, R5 के क्रॉस भी 2 by 3 और R6 के क्रॉस भी 2 by 3. So the beauty of this question is कि हर resistor के क्रॉस मेरे पास potential drop जो आ रहा है वो same आ रहा है. 2 volt was across CD. 2 volt was across the lower CD also, मतलब CEBD के across भी 2 volt है, CAFB के across भी 2 volt है, इस resistance के across 2 by 3, 2 by 3, 2 by 3, इधर भी, तो अगर ये बच्चे 2 है और इसके across drop 2 by 3 है, तो A point की हम potential निकाल सकते हैं या नहीं निकाल सकते, can you find the potential of A point, we know how to find the potential, अगर इसके क्रॉस ड्रॉप मेरा 2 बाय 3 है बच्चे और ये हायर वोल्टेज 2 है तो लोअर वोल्टेज कितनी होगी बताओ बच्चे, 2 माइनस 2 बाय 3 कर दोगे, 2 माइनस 2 बाय, क्योंकि अगर ये बच्चे 2 बाय 3 पे था, ये भी 2 बाय 3 पे था, ये भी 2 बाय 3 पे था, सो दिस 2 वोल्ट हैज डिवाइडेड इनटू इक्वल पार्ट्स। तो बच्चे वी ए माइनस वी बी को लिखने का मतलब हो गया मुझे I can take many methods to write VA minus VB. वैसे तो अगर ये resistances अलग होंगी तब इस question को हम करेंगे तो different तरीके से करेंगे, but इस केस में हम easy तरीके से कर सकते हैं क्योंकि इस R1 के cross भी 2 by 3 है और इस R4 के cross भी 2 by 3 है, तो जो potential drop इसके cross है वही इसके cross है, तो it means E and A are at same potential. E and A, I am rubbing this original circuit over here because it's already been drawn. So E and A are at same potential. Since E and R are at the same potential, it means VA minus VB is as good as VE minus VB. And what is VE minus VB? VE minus VB is the potential difference across R2 and potential which is equal to potential drop across R2. और इस question में since all the values are same, तो R2 के across drop तो हमने देख ही लिया कि कितना है 2 by 3 volt. ठीक है बच्चे, अब अगर ये क्वेश्चन ऐसा होता कि जिसमें आपके पास ये रेजिस्टेंसेस अलग होते तो ये आपको 2 बाय 3 2 बाय 3 2 बाय 3 सिमेट्री से ना मिलता, देन द मेथड टू डू दिस क्वेश्चन वाज, आपने नेट रेजिस्टेंस निकाल ली, आपके पास वोल्टेज है, आप V इज इक्वल टू आई एल लगा के I निकालेंगे, I निकालने के बाद
आपके पास ये दो ब्रांचेस अगर ये आइडेंटिकल नहीं है तो इन दोनों ब्रांचेस में भी करंट सेम हो सकता है, 15 ओम आ जाए, एक 5 है एक 2 है एंड द रिजल्टेंट एक 8 आ गई तो भी 15 ओम हो सकती है, बट दोनों ब्रांचेस की रेजिस्टेंस डिफरेंट भी हो सकती है। सो नेट रिजल्ट जो आपका आएगा करंट, टोटल करंट आएगा, उस टोटल करंट को फिर आप रेशियो में डिवाइड कर दोगे अकॉर्डिंग टू द वैल्यू ऑफ द रेजिस्टेंसेस, एंड जब आपके पास करंट की वैल्यू आ जाएगी हर ब्रांच में तो जिस रेजिस्टर के अक्रॉस आपको ड्रॉप चाहिए उस रेजिस्टेंस के अक्रॉस आप वी इज इक्वल टू आई आर अप्लाई कर दोगे। ऐसे ओरल आपको शायद ना समझ आया, विल टेक अप ऑन अनदर क्वेश्चन इन विच दीज वैल्यूज विल बी डिफरेंट इन द नेक्स्ट वीडियोज, मैं आपको पोटेंशियल ड्रॉप्स निकालना ही सिखाऊंगी, सो दैट वे यू कैन ऑल्सो डू। अदरवाइज अगर आप इस फिगर से समझेंगे ना बच्चे तो वी ए माइनस वी बी कैन बी वी ए माइनस वी सी, वी सी माइनस वी ई, वी ई माइनस वी बी, बट अब आपको करंट डिस्ट्रीब्यूशन देखना पड़ेगा, सारे पॉजिटिव नहीं आएंगे, जब आपका करंट विड्रॉ होगा तो यहाँ और यहाँ जाएगा, तो वेन आई राइट वी ए माइनस वी बी एज वी ए माइनस वी सी तो वी ए माइनस वी सी मेरा नेगेटिव होगा। आप वी ए माइनस वी बी के लिए यू कैन टेक पाथ वी ए माइनस वी सी प्लस वी सी माइनस वी ई प्लस वी ई माइनस वी बी, यू कैन राइट इट लाइक दिस ऑल्सो, एंड यू कैन टेक वी ए माइनस वी बी, यहाँ से भी आप जा सकते हैं, सिंस इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्सेज आर कंजर्वेटिव इन नेचर सो पोटेंशियल डिफरेंस विल नॉट डिपेंड अपॉन द एक्चुअल पाथ फॉलोड, सो इफ दिस पॉइंट इज एफ इट कैन बी रिटन एज वी ए माइनस वी एफ प्लस वी एफ माइनस वी डी प्लस वी डी माइनस वी बी। अब इस केस में जो चीज आपको ध्यान रखनी है, यहाँ से जो करंट गया वो इधर आया एंड यहीं पे चला गया, सपोज करो आई वन करंट इधर आया आई टू इधर गया, यहाँ से यहाँ करंट, करंट ऑलवेज फ्लोज फ्रॉम हायर पोटेंशियल टू लोअर पोटेंशियल, सो नाउ लुक एट दिस वी ए माइनस वी सी द करंट इज फ्लोइंग फ्रॉम सी टू ए नॉट फ्रॉम ए टू सी, मीन्स वी ए माइनस वी सी जब आप इस रेजिस्टर के अक्रॉस पोटेंशियल ड्रॉप निकालोगे सो यू हैव टू टेक इट्स वैल्यू एज ओवर हियर नेगेटिव, ये आपके पास नेगेटिव में आएगी एंड वी सी माइनस वी पॉजिटिव होगी बिकॉज करंट इज फ्लोइंग फ्रॉम हायर पोटेंशियल टू लोअर, तो वी सी हायर है वी ई कम है, सिमिलरली वी ई ज्यादा है वी बी कम है, तो एक टर्म आपकी नेगेटिव आएगी। अगर आप लोअर पाथ ले तो इफ यू गो वाया सी टू ए टू डी देन सॉरी ए टू डी टू बी देन वी ए माइनस वी एफ आपका पॉजिटिव आएगा, वी एफ माइनस वी डी भी आपका पॉजिटिव आएगा, बट वी डी माइनस वी बी नेगेटिव आएगा बिकॉज करंट इज फ्लोइंग फ्रॉम बी टू डी एंड नॉट फ्रॉम बी टू बी। Fine, so we'll do such kind of questions. इसमें मुझे इसकी जरूरत नहीं पड़ेगी, अगर आप करेंगे भी तो दिस इज माइनस टू बाई थ्री, दिस इज प्लस टू बाई थ्री, दिस इज प्लस टू बाई थ्री, ये भी सब सेम है, सो वन टू बाई थ्री एंड टू बाई थ्री विल गेट कैंसिल एंड द रिजल्टेंट विल बी टू बाई थ्री ओनली। ठीक है बच्चे, सो नाउ वी कम टू द लास्ट क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन बहुत ईजी है, मैं इसको यहीं से ओरली ही बता देती हूँ, आपको ए और बी के बीच में निकालना है, इस टाइप के बाद बहुत सारे क्वेश्चन कर चुके, व्हेन द आई थिंक दीज आर सिमिलर क्वेश्चन बट द वैल्यूज आर डिफरेंट। आप ए और बी के बीच में बैटरी लगाओगे, जो करंट आपका इस ब्रांच में जाएगा लेट मी लेबल दिस ब्रांच एज सी डी ई एफ, सो ए टू सी जितना गया सी टू डी भी सेम करंट रहेगा, सो दिस थ्री एंड थ्री हैव ओनली वन पाथ टू फ्लो, थ्री प्लस थ्री सिक्स, सिक्स एंड सिक्स थ्री, टू आइडेंटिकल रेजिस्टेंस इन पैरेलल, दिस थ्री एंड थ्री अगेन इन सीरीज रिजल्ट इज सिक्स, दिस सिक्स एंड सिक्स अगेन इन पैरेलल द रिजल्ट इज थ्री, 3 and 3, 6, 6 and 6, 3, 3 and 3, 6, and lastly this 6 and 3 they will be in parallel and the result will be 6 into 3 divided by 6 plus 3 which is 18 by 9 comes out to be equal to 2 ohm. Let me repeat again and you solve it yourself, if you have doubt in the next class you can send us the messages, if you will not be able to solve this question I will solve it in detail, right now I am telling you in orals. A to C, C to D. Only one branch, only one path for the current to flow. So 3 plus 3, 6. This 6 and this 6. A or D ke beech mein hai dono. Parallel. 3. This 3 and DE. 3. 3, 3 pe se kya ho gaya? 6. 6 and 6. Parallel. 3 ho gaya. This 3 and this 3. Again 6. 6 and 6. 3. 3 and 3, 6, 6 and 3 they are in parallel, so result is 6 into 3 by 6 plus 3 comes out to be equal to 18 by 9 which is 2 ohm. I hope
You have understood the concept of series parallel combination. In the next, we'll do some complicated networks. अभी हमने बिल्कुल simple वाले लिए हैं. I hope you like the video. If you have liked the video, kindly subscribe to our channel. And if you have any doubts, any queries, you can put your queries in the drop box also and send us the messages. तो आपके कोई particular questions भी होंगे, so we can take up those questions as well. Thank you, students, and let us wait for the next video.